एकदा गोटे जंगल रे गोटे हाथी बास करूला। से हाथी निजकु बहुत शक्तिशाली मन करूला ओ से निजकु बहुत बड़ ओ विशाल भावुला। बड़ ओ विशाल हवा कारण से निजकु निजे बहुत गर्व अनुभव करूला ओ अन्य समस्त जीवजंतु मानू ता नजर रे बहुत तुच्छ भाव देखुला और से निजकु निजे जंगल राजा बोली निजकु भावुला। से जंगल दले पिंपुड़ी हुंका करी रोहुले। से पिंपुड़ी माने बहुत परिश्रमी थिले। हाथी से मानको हुंका को जाई भांगी देला ओ भांगी देला परे पिंपुड़ी कामुड़ा सही न पारी हाथी सेठारु पलायन करिबाकु लागिला। ओ हाथी एमिति दिने जंगल रे बुलु थाए। पिंपुड़ी मानकर घर भांगी जीवा द्वारा पिंपुड़ी माने याडे सेडे बुलु थांती। से मानको मध्यरु गोटिए पिंपुड़ी मने मने चिंता कला जे आज मु ए हाथी को पाने देबी सेति पई से गोटिए उपाय चिंता कला। हाथी जत्ते बेले जंगल रे बुलु थुला से पिंपुड़ी ता निकट रे जाई पहुंचिला ओ ताकू पहुंची ता सहित द्वंद्व करने आह्वान देला। ओ हाथी ताकू कहिला रे पिंपुड़ी तू कौन भाविचु तू मो भली विशाल हाथी की हराई पारू ताहले आ आमे दुई जन द्वंद्व करिबा। बुद्धिमान पिंपुड़ी किछि चिंता कला ओ संगे संगे हाथी ऊपर को चढ़ी गला। ओ पिंपुड़ीर छोट शरीर जोगुरु हाथी ताकू भलसे देखि पारिला नाही। ओ पिंपुड़ी सीधा जाई हाथी कानरे गली गला। फलरे हाथी कांदी बोबाइला ओ ता कानरे बहुत जंत्रणा हेला। शेषरे से पिंपुड़ी सामनारे हार मानिला ओ सेठारु पळाइला। ये गपरु आमे एया सिखिले जे छोट हेले भी काहाकु हटादर करिबा कथा नुह। ओ भगवान समस्तंकु समान अधिकार ओ समान बल देइचंती।